हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम बताएंगे पीसी गेम्स। हमको मोबाइल फ़ोन पे कंप्यूटर का माउस और कीबोर्ड यूज़ करके गेम खेलने के लिए सपोर्ट करने वाला एक सॉफ्टवेयर है टीसी गेम्स। इसका एक नया अपडेशन आ गया, मतलब एंड्रॉयड 14 आने के बाद एंड्रॉयड 14 सपोर्ट करने के लिए इन लोग क्या किया, उसका सॉफ्टवेयर में थोड़ा कुछ किया है। लेकिन इसमें मैं यूज़ किया था, उसी टाइम मुझे थोड़ा अच्छा फील मिला था, मतलब कंट्रोलिंग, माउस कंट्रोलिंग थोड़ा और अच्छा हो गया था। लेकिन एक ही दिक्कत है, अगर आपने माइक ऑन करने के बाद इसका पूरा साउंड, मतलब गेम ऑडियो पूरा बंद होता है। लेकिन पहला वर्जन है 3.0 के पहला वर्जन पे ऐसे नहीं है। जब हम गेम की माइक ऑन करता है उसी टाइम जो बात करने वाला साउंड हमारे फ़ोन में आएगा, दूसरी गेम की साउंड है ना, वो कंप्यूटर के अंदर से हमारे कान पे आता है। बाकी जब माइक ऑन करते हो उसी टाइम क्या होता है, जो बात करने वाला स्पीकर है उससे हमको सुन सकते हैं फ़ोन पे। लेकिन ये नया अपडेट के बाद, अपडेशन आने के बाद क्या किया इन लोग, जो माइक ऑन करेगा गेम की साउंड एकदम बंद, मतलब कुछ भी बात, गन साउंड्स नहीं मिलेगा, कोई फुट स्टेप नहीं मिलेगा, सारे बंद हो गया है। इसके बाद और एक अपडेट आ गया है जो एंड्रॉयड, मतलब एंड्रॉयड एप्लीकेशन के बारे में। एंड्रॉयड ऐप में प्ले स्टोर से आपको ये अपडेट डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद क्या हुआ है, जब आपने माइक ऑन करेगा उसी टाइम आपको ये माइक साउंड काम नहीं करेगा, लेकिन जो गेम की साउंड सुन सकते हैं। इससे थोड़ी दिक्कत है, इसलिए मैंने क्या किया, इसको अनइंस्टॉल किया। दूसरी बात है, इसके पीछे वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए बहुत कोशिश किया है इंटरनेट से, लेकिन किधर से भी एक एक साइट है जो प्ले स्टोर में जो भी अपडेट आता है उसका सब वर्जन पे सेव करने वाला बहुत एपीके प्योर जैसे बहुत साइट्स हैं, लेकिन उससे मैं इतना सारा फाइल डाउनलोड किया, एक भी काम नहीं कर रहा था। इसके बाद लास्ट मैंने एक सोल्यूशन निकाल दिया है। वो क्या है ना, इसका पहला पिछला, मतलब पीछे वाला वर्जन 3.0 का, मैं इसको आपको और एक वीडियो देखूंगा मेरे कंप्यूटर में। मैं आपको इसका साइज और जो कंप्यूटर का अंदर एक सॉफ्टवेयर है ना, वो टीसी गेम्स का, वो कौन सा वर्जन है सब आपको बताऊंगा। आपने क्या करना है, आपका फ़ोन के अंदर टीसी गेम्स का जो एप्लीकेशन है उसको अनइंस्टॉल करना है। दूसरी बात, आप नया अपडेट किया वाला कंप्यूटर एप्लीकेशन है उसको भी अनइंस्टॉल करना है। इसके बाद मैंने ये बताऊंगा जो कंप्यूटर के एप्लीकेशन, मैं आपको इसका लास्ट वीडियो में बताऊंगा वो एप्लीकेशन आपने क्या करना है, कंप्यूटर में इंस्टॉल करना है। इसके बाद आपका कंप्यूटर में फ़ोन का अंदर डेवलपर मोड ऑन करने के बाद कनेक्ट करो। कंप्यूटर के अंदर जो टीसी गेम्स का एप्लीकेशन है वो ओपन करना है। ऑटोमेटिकली उसको सपोर्ट करना वाला एप्लीकेशन यूएसबी डीबगिंग थ्रू से हमारे फ़ोन में इंस्टॉल होगा। कभी भी यो इंस्टॉल हुआ वाला एप्लीकेशन को आपने प्ले स्टोर से अपडेट मत करो, अपडेट किया तो आपको साउंड नहीं आएगा। ओके, फिलहाल अभी है, बाद में मतलब अभी मैं ये वीडियो कर रहा हूँ 2023 दिसंबर पे। इसके बाद दूसरा कुछ अपडेट आ गया तो मैं ट्राई करूँगा, सही है तो दूसरा एक वीडियो बनाऊँगा। ये तरीके से आपको क्या कर सकते हैं, पिछले वाला वो मतलब माइक से आपको बात कर सकते हैं। नया वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद आपका माइक काम नहीं करूँगा। मैंने इसको एक ईमेल भेजा था, कंपनी को बोला है अभी कुछ नहीं कर पाएंगे, मतलब वो लोग कोशिश कर रहे हैं लेकिन फ़िलहाल कोई ऑप्शन नहीं है। इसलिए आपने क्या करना है, मैंने ये वीडियो में अभी एक वीडियो देखूँगा, वो वीडियो के अंदर देखो, वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करो, आपको प्रॉब्लम सही हो जाएगा। हेलो फ्रेंड्स, मेरे कंप्यूटर में मैंने एप्लीकेशन ओपन किया है। ये मेरा एप्लीकेशन ओके, लोड हो गया है। इसका डिटेल्स देखूंगा, एक मिनट। ओके, ये मेरा मोबाइल है OnePlus 70। प्ले स्टोर ओपन कर रहा है। मैंने कम कीबोर्ड पे लिखा है लेकिन वो अभी तक काम नहीं करेगा। टीच गेम्स, ओके, टीच गेम्स लिखा है। टीच गेम्स इधर आ गया। इधर एक अपडेट आया हुआ है, मैंने अपडेट नहीं किया है, लिखे, लेकिन एंड्रॉयड 14 सपोर्ट करने के लिए देख, सपोर्ट सैमसंग एंड्रॉयड 14 ये अपडेट करना पड़ता है, लेकिन मैंने नहीं किया क्योंकि अपडेट करने के बाद इसका ये माइक है ना, ये काम नहीं कर रहे। इधर वर्जन लिखा है, देखो, 3.0.361303। ओके, उसके बाद हमने इसका अंदर भी चेक करेगा ये कौन सा वर्जन है। टीसी गेम्स ऐप इन्फो, इधर आपको देख सकते हैं वर्जन 3.033.12288। आपको मैंने जो वीडियो में बोला वही तरीके से इंस्टॉल करना पड़ता है, मतलब आपका पीसी में ये इंस्टॉल करो,
फ़ोन कनेक्ट करो ऑटोमेटिकली ये सॉफ्टवेयर, ये एप्लीकेशन फ़ोन में इंस्टॉल करूँगा। अगर इसको मैंने एक काम करेगा, मैं फ़िलहाल ये डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ। ओके, अभी डिस्कनेक्ट किया है। अभी सेटिंग्स में जाने के बाद आपको इधर देख सकते हैं हेल्प। देखो इधर अपडेट की ऑप्शन आया हुआ है। अपडेट करने के लिए मैंने अपडेट नहीं किया। अगर अपडेट किया तो ये क्या करेगा, ये सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। ये सॉफ्टवेयर हमारा फ़ोन के अंदर जो एप्लीकेशन है उसको भी अपडेट करेगा, इसलिए मैंने अपडेट नहीं किया है। इसका वर्जन अभी पता चलेगा। सेटिंग्स अबाउट में जाने के बाद आपको इधर से वर्जन देख सकते हैं, ये 3.0 है। और जो इसका फाइल है, मैंने इसको बैकअप करके रखा था। एक मिनट, टर के अंदर देखो, दो नो माइक इश्यूज, इधर मैंने एक बैकअप फाइल रखा है। ये 94.9 MB का है। ये आपको डाउनलोड करने पड़ता है। आपको TCMC वेबसाइट से ये डाउनलोड कर सकते हैं, लेकिन ये कौन सा है ठीक से पता चलने पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत सारा ऑप्शन है। मतलब प्रीवियस वर्जन आपको सर्च देखो, इधर वर्जन हिस्ट्री वर्जन है, जैसे आपको डाउनलोड कर सकते हैं। आपको देख के डाउनलोड करना है जो कौन सा वर्जन है अभी बताऊंगा। वर्जन, सेटिंग्स अबाउट, ये जो वर्जन है 33122288, वही वर्जन इधर से आपने डाउनलोड करने पड़ेगा। ये वर्जन 33122288। इसके बाद ये 33122288, इसके बाद जो 35 आ गया, 36 आ गया, 36 आ गया, 37 आ गया, ये सभी में काम नहीं करेगा। आपने सिर्फ यही डाउनलोड करना है, ठीक है। ये डाउनलोड करो, आपका जो माइक का प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। दूसरी बात है, कभी भी अपडेट नहीं करना। अपडेट किया तो जो गेम साउंड और बाकी थोड़ा प्रॉब्लम है, लेकिन अपडेट करने के बाद आपको गेमिंग थोड़ा और स्मूथ लगेगा। मतलब स्क्रीन प्रेजेंस, थोड़ा क्लैरिटी भी, और क्या है, माउस कंट्रोल, और ये मूवमेंट है ना, WASD, हमने जॉयस्टिक मूवमेंट करता है, वो भी थोड़ा अच्छा होगा। ठीक है, तो इतना ही वीडियो में। ओके दोस्तों, आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करो। अगर कुछ डाउट है तो कमेंट करना है। ठीक है, दूसरा वीडियो मिलने तक जय हिंद, बाय।